वेलकम टू टीटीओ गेमिंग। और भाई आ गए थे ये वाली जगह में। और अब यहाँ पर जैसे ही मैं अंदर आता हूँ मुझे यहाँ पर एक गेम मिल जाता है और लेवल 2 का हेलमेट भी और लेवल 1 का वेस्ट मिल जाता है। तो भाई यहाँ पर बंदे ढूंढते हैं, लेकिन यहाँ पर बंदे नहीं रहते हैं क्योंकि भाई मैं जहाँ पर उतरता हूँ वहाँ पर एक भी बंदे नहीं दिखते। जैसे इधर आया तो लेवल 3 का बैग मिल जाता है। और भाई यहाँ पर मैं भूला हूँ, यहाँ पर एक भी बंदे नहीं दिखते हैं और मैं किसी को भी मार नहीं पाता हूँ। लेकिन मैं सोच रहा था ये वाले गेम प्ले में मैं मार नहीं पाऊँगा, लेकिन लास्ट में सब कुछ बहुत अच्छा होता है। अरे ये वाली जगह पे आ जाते हैं, वहाँ पर लूटा पाटी करने के बाद यहाँ पर भी एक भी बंदे नहीं दिखते हैं, जो ढूंढने की बहुत कोशिश कर रहा था। लेकिन कुछ दूर बाद यहाँ पर मुझे गाड़ी भी दिख जाता है, तो गाड़ी का पास आ जाता हूँ। और भाई यहाँ पर बंदे ढूंढने लग रहा था, तो बंदे दिखते ही नहीं है तो क्या करेंगे, इसलिए गाड़ी पकड़ के सीधे चले जाता हूँ ड्रॉप का पास। ड्रॉप का पास आने के बाद भाई यहाँ पर कोई बंदा नहीं दिखता है, लेकिन यहाँ पर ढूंढने का बहुत कोशिश करता हूँ, एक भी बंदे नहीं दिखते यार। यहाँ पर एक भी बंदे नहीं दिखते तो क्या करें, हमारा किस्मत खराब है। और लेकिन बहुत ढूंढने में कोशिश कर रहा था, लेकिन लास्ट में जो बंदे ज़्यादा दिखते हैं तो वो भी मैं कैसा पेलता हूँ वो बंदे को। जैसे लूट पाटी करने के बाद फिर से गाड़ी को आ जाता हूँ और गाड़ी पकड़ने का बाद भाई यहाँ पर आगे क्या होता है देखो। जैसे ही मैं उड़प का पास जा रहा था, आगे यहाँ पर फायर होता है तो यहाँ पर चले आता हूँ। और भाई यहाँ पर क्या एक गंदे स्प्रे देके मारा बंदे लोग को, ये देखो। जैसे ही यहाँ पर फायर होता है मैं यहाँ पर एक बंदे को नॉक कर देता हूँ। ये वाले देखो यार, जैसे यहाँ पर मैं एक बंदे को नॉक कर देता हूँ, ये वाला की तो दूसरे बंदे ले जाते हैं, लेकिन इसको भी नॉक कर देता हूँ। यहाँ पर रील बन गया था तो ये वाले बंदे को भी मुझे मारना था, ये वाले बंदे को भी नॉक कर दिया। और भाई ये वाला की तो वो चुरा लिया मेरा भाई, लेकिन उसको भी डाउन कर देता हूँ। और जो उसका लास्ट वाला बंदा है वो इधर मेरा तरफ आ रहा था, उसको फिनिश कर देता हूँ और सबको फिनिश करके यहाँ पर हो जाता हूँ। लेकिन अच्छा हुआ कि मेरा सबसे बड़ा दुश्मन ने दिखा मेरा ऊपर पुश कर। ये मैं सबसे बड़ा दुश्मन तो मेरा रेड जोन ही है, कुछ भी कर नहीं पाया। लेकिन यहाँ पर एक बंदा मारता है, लेकिन उसको देख नहीं पाता और देखने के बाद इसको मार देता हूँ। जैसे इतना गोली मारता हूँ कि बंदा मरता ही नहीं है, फिर भी इसका पास लूटा M4 रहता है तो पकड़ लेता हूँ। ये लूटा पाटी करने का बाद आगे जो बंदा कैरेट गिरा हुआ था वो वाले कैरेट में मैं लूटने चले जाता हूँ। जैसे कि इसमें लूट के आगे चलता हूँ, जो भाई आगे वाला घर में एक बंदा दिखता है और मेरा सबसे बड़ा दुश्मन भी दिख जाता है, क्योंकि रेड जोन है। मुझे बहुत सारा स्कोप मिले थे, लेकिन मैं सबको फेंक देता और 6x और 2x पकड़ लेता हूँ। लेकिन भाई यहाँ पर एक बंदा दिखता है जो कि घर का ऊपर चला जाता है और मैं इसको तुरंत पुश करके इसको खा जाता हूँ। जी ये वाले बंदे को मैं शायद इधर पुश दबा रहा था, लेकिन ये ऊपर था
तो ऊपर यहाँ थोड़ा टीवी भी लेके देखता हूँ, तो यहाँ पर नहीं रहता है, तो ऊपर मैं समझ जाता हूँ ऊपर है। इसको कैसे मार डायरेक्टली खत्म। इसका मुझे लगता है ये रोड जोन से थोड़ा हेल्थ इसका गया होगा, और ये मैं मार दिया तो ये पूरे ही खत्म हो गया। लेकिन भाई यहाँ पर मैं जा रहा था, और भाई यहाँ पर जैसे ही गंद स्प्रे आए भाई मुझे उधर मेरा पीछे से, भाई मैं तो यहाँ पर मैं सोच रहा था यहाँ पर मेरा गेम प्ले खत्म हो जाएगा, लेकिन जैसे करके भी यहाँ पर बच जाता हूँ। और बचने का बाद में बंदे को देखता हूँ, देखो भाई ऐसे स्प्रे आता है, लेकिन मैं थोड़ा हेल्थ में बाल बच जाता हूँ। तो यहाँ पर थोड़ा पेड़ के हेल्थ किट लगा लेता हूँ, और बंदे के देखोगे भाई कहाँ मार रहे हैं। जैसे ही पूरे हेल्थ किट लगा के यहाँ पर आता हूँ, तो उन लोगों का साथ इधर से फायर हो रहा था, और ये वाली रेड जोन भी यहाँ पर दिख गया था, और ये वाले बंदे जो था उसको मुझे फिनिश करना था। तो यहाँ पर दिख जाता है एक बंदा लेटा हुआ रहता है, एक बंदा को डैमेज दे देता हूँ, वो भी दूर से जाकर लेट जाता है। लेकिन जो लेट रहा था वो बंदा को मार नहीं पा रहा था, ये बंदे को तो भी थोड़ा भी एक भी गोली नहीं लगता है। लेकिन वो लोग समझ जाते हैं कि वह वाले पहाड़ के ऊपर एक बंदा मार रहा है, तो वही इसको मार रहा था, और फिर से वो वही मुझे फायर कर देता है। जिससे इसको मारता हूँ तो उधर से एक फायर होता है और मुझे मारने की कोशिश करता है, लेकिन मैं यहाँ पर होशियारी से खेलना था, और मैं जानता था कि उन लोग जैसे करके भी जोन पे आएंगे, और मैं ये वाले ऊपर से मैं सबको पेल दूंगा। तो भाई मैं जैसा पूछता हूँ ऐसे ही होता है। जो ये वाले बंदे जो भाई जोन आने के बाद आते हैं, और ये वाले मेरा सामने एक बंदा रहता है, वो बंदा जो उन लोगों को मार रहा था, लेकिन ये वाला जो एक जोन से था नहीं दिखा, लेकिन ये वाले बंदे को मारने की कोशिश करता हूँ, तो दूसरे वाले बंदे यहाँ पर मुझे मारता है, लेकिन इसको भी खत्म कर देता हूँ। ये जैसे ही खत्म करता हूँ, ये वाला M4 से भी इसको भी खत्म कर देता हूँ, और ये नॉक पड़ा हुआ था, तो इसका टीममेट होगा जो कि भाई स्कूल में था। मैं यहाँ पर जान जाता हूँ कि ये वाला बंदा जो है जो स्कूल में है, लेकिन उसको पास टीपीपी लेने लग जाता हूँ। थोड़ा हेल्थ किट लगा लेता हूँ, और यहाँ पर टीपीपी लेने लग जाता हूँ, क्योंकि भाई ये वाला बंदा जो मुझे अभी दिख जाता है। मैं जान गया था कि वो ऊपर में है, लेकिन यहाँ पर वो भी बंदा भी दिख गया उछलता हुआ, और मैं उसको थोड़ा देखा तो ये कूद गया नीचे, लेकिन यहाँ पर नहीं आ रहा था, तो मेरा हेल्थ थोड़ा बढ़ा देते हैं। शायद वो बंदा खतरनाक है, तो मुझे ना पेल के मैं उसको पेल दूंगा। और ये वाले चिकन डिनर मुझे जैसे करके भी लेना था, और ये वाले बंदे जो आएगा उसको मुझे पेलना था। सच में यार यहाँ पर जैसे ही वो निकला, एक ये 2x का साथ M4 पूरे फिनिश और इजी चिकन डिनर। भाई आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ भाई सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, और चैनल कमेंट में बताना मैं कौन सा चैलेंज लेके ये PUBG लाइव खेलूँ। अब जो कमेंट में बताओगे वो खेलूँगा। गुड बाय।